दोस्तों मगरमच्छ तो आपने बहुत सारे देखे होंगे, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे पक्षी के बारे में बताऊंगा जिसे पक्षियों की दुनिया का मगरमच्छ कहा जाता है। और इस बर्ड का नाम है पेलिकन बर्ड, जो कि मगरमच्छ की तरह सब कुछ खा लेता है। इसके चोंच और गर्दन के बीच एक थैली लगी होती है जो करीब 12 लीटर तक पानी स्टोर करती है, और इस वजह से ये अपने आप को इतना बड़ा शिकारी समझ लेता है कि अपनी औकात के बाहर शिकार करने लगता है। क्योंकि ये पेलिकन एक कछुए का शिकार कर रहा था, लेकिन इस कछुए ने उल्टा इसे ही दबोच लिया और इस पेलिकन की थैली फट जाती है, जिसके कारण ये पेलिकन अब ज्यादा समय तक जिंदा नहीं रह सकता। और ये मारा इसलिए जाएगा क्योंकि जब भी ये कुछ खाने की कोशिश करेगा तो इसका खाना फटी हुई थैली से बाहर निकल जाएगा और भूख के कारण ये मर जाएगा। वैसे क्या आपने कभी पेलिकन देखा है? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा।